إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق ذبح ہیں جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم سامعین، عزیز ماں اور بہنوں، خطبہ مسنونہ کے فوراً بعد سورہ اعراف کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. اللہ فرماتا ہے ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا، اگر بستی والے ایمان اور تقوی لے آتے، ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو نتیجہ کیا ہوتا؟ لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، تو یقیناً ہم ان لوگوں کے لیے آسمان اور زمین سے برکتوں کے دروازوں کو، خزانوں کو کھول دیتے. لیکن ایسا ہوا نہیں. ولیکن کذبوا، مگر ان لوگوں نے تکذیب کی، جھٹلایا، ناشکری کی، تو نتیجہ کیا نکلا؟ فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، ہم نے ان کے گناہوں کی پاداش میں ان کی گرفت کی اور ان لوگوں کے پر اپنا عذاب نازل کیا. یہ ایک آیت ہے. اس آیت کے پس منظر میں قرآن مجید نے کئی قوموں کا تذکرہ کیا. قوم نوح کا تذکرہ کیا، قوم عاد کا، قوم ثمود کا، قوم صالح کا، قوم شعیب کا. ان ساری قوموں کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے کہا ولو ان اہل القرى آمنوا، اگر بستی والے ایمان لے آتے اور تقوی اختیار کرتے. بتانے کا مقصود یہ کہ اللہ نے جن قوموں کو بھی دنیا کے اندر بھیجا، ان لوگوں کو دو ہی چیزوں کا اختیار کرنے کا حکم دیا گیا تھا. ایک ہے ایمان اور دوسرے ہے تقوی، اور یہی دراصل ہمارے جنت کے راستے کو آسان کرتا ہے. یہ وہ پاور ہے جو ہمیں جنت تک لے کر جاتی ہے، ایمان اور تقوی کی. ایمان عقیدہ توحید سے تعبیر کیا جاتا ہے. قرآن مجید نے سورہ انعام کے اندر اس کے پہلے کی جو سورہ ہے، اللہ نے ارشاد فرمایا الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، جو لوگ ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی. ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی. تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟
उलाइका लहुमुल अमन व हुम मुहतदून, यही दरअसल अमन में है, हिफाजत में है और यही हिदायत याफ्ता है। दुनिया में किसी भी जमात के बरहक होने के लिए, किसी भी मसलक की बात कीजिए, किसी भी इंसान की बात कीजिए, बुनियादी शर्त है कि उसका ईमान कैसा है। ईमान अगर सही है सब सही होगा इंशाअल्लाह, और अगर ईमान सही नहीं है जो कि बुनियाद है तो बाकी सारी चीज़ें बेमाना है। हमारा अकीदा अगर सही नहीं, ईमान अकीदे को ही कहा जाता है, ईमान का मतलब होता है यकीन। किस पर आप यकीन करेंगे? अल्लाह की ज़ात पर, उसकी किताब पर, उसके रसूलों पर, उसके फरिश्तों पर, आखरत पर, तकदीर के अच्छे या बुरे होने पर। इस पर ईमान रखना है, यकीन रखना है, ज़र्रा बराबर शक शुबा ना हो इन चीज़ों के बारे में। अगर शक या शुबा है तो यकीन के और ईमान के मुनाफी है, उसके ख़िलाफ़ है। तो कुरान मजीद ने साफ कहा, अल्लज़ीन आमनु वलम यलबिसु ईमानहुम बिज़ुल्म, जो ईमान लेकर आए और उन्होंने अपने इल्म अपने ईमान में जुल्म की मिलावट नहीं की। इस आयत की तफ़सीर में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिवायत हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने रिवायत की। जब ये आयत नाजिल हुई तो असहाब इकराम को बहुत फिक्र लाहिक हुई। उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल, अय्युना लम यज़लिम नफ्सा, अल्लाह के रसूल हम में का कौन है जो अपने आप के पर जुल्म नहीं करता। असहाब इकराम हमारी तरह नहीं थे कि गुनाहों के पर गुनाह करते जाएं और ये सोचे कि हाँ हमारा ईमान का मेयार बहुत बुलंद है, हम बहुत मुत्तकी, बहुत पारसा, बड़े ईमानदार। नहीं, सहाबा सारी नेकियों के करने के बावजूद भी डरा करते थे, फिक्रमंद रहा करते थे। उन्होंने कभी भी कुरान मजीद या किसी भी हदीस को अपने खिलाफ नहीं बल्कि अपने हक में, अपनी इस्लाह के लिए इस्तेमाल किया। यहाँ तो मसला ये है कि आप अगर दर्स दें या मिंबर का इस्तेमाल करें, इस्तेमाल करते वक्त तो कोई आयत या कोई हदीस बयान करें जो अवाम में किसी के अमल के ख़िलाफ़ हो, तो फिर उलमा के ख़िलाफ़ बातें चलती हैं कि फ़लाँ आलिम हमारे ख़िलाफ़ बोल रहा है। ये नहीं कहते कि क़ुरान की इस आयत के ख़िलाफ़ मेरा अमल है, मैं इस हदीस के ख़िलाफ़ अमल कर रहा हूँ, मुझे अपने अमल की इस्लाह करनी चाहिए। साहबा का मिजाज था, क़ुरान की आयत नाजिल भी, कहा कि अल्लाह के रसूल, अय्युना लम यज़लिम नफ्सा, कौन है जो अपने आप पर जुल्म नहीं करता, जबकि कुरान मजीद में कहा गया है कि वलम यलबिसु ईमानहुम बिज़ुल्म, कि उन्होंने अपने ईमान में जुल्म की मिलावट नहीं की। अल्लाह को ईमान प्योर मतलूब है, मुखलिस, जिसमें अल्लाह के पर यकीन के अलावा किसी और के बारे में यकीन ना हो, जिसमें अल्लाह की बंदगी, अल्लाह की इबादत, अल्लाह के पर ईमान, जो भी चीज़ें उसके मुतकाज़ी हैं उसके ख़िलाफ़ कोई चीज़ ना पाई जाए, अल्लाह को ऐसा ईमान मतलूब है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह के बंदो, यहाँ जुल्म से मुराद वो जुल्म नहीं है जो तुम समझ रहे हो, बल्कि यहाँ जुल्म से मुराद शिर्क है। क्या तुमने सूरह लुक्मान नहीं पढ़ी कि इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, यकीनन शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है, इसलिए कि वो सबसे बड़ी ज़ात अल्लाह तबारक व तआला के ख़िलाफ़ किया जाता है, तो इसलिए वो सबसे बड़ा जुल्म बन गया है जो अल्लाह तबारक व तआला के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जा रहा है। अब यहाँ एक बात यह भी मालूम हुई कि असहाबे किराम क़ुरान या हदीस के समझने में अगर कहीं किसी किस्म की ख़ता या गलती कर जाते थे, उनकी फहम या उनकी समझ में वो चीज़ नहीं आ पाती थी या जो शरीयत का मतलूब है नहीं आती थी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी इस्लाह किया करते थे। इसीलिए कुरान मजीद ने असहाबे किराम के ईमान को हमारे लिए मेयार करार दिया, यहूद को खिताब करके और उसके तनाजुर में क़यामत तक के तमाम इंसानों को खिताब किया गया है। फ़इन आमनु बिमिस्लिम आमनतुम बी फ़क़द इहतदौ, कि अगर तुम लोग मिसल सहाबा के, फ़इन आमनु बिमिस्लिम आमनतुम बी, कि अगर वो लोग यानि यहूद हो, मुशरिकीन हो, कोई भी हो, अगर ये ईमान लेकर आए, कैसे ईमान लेकर आए, बिमिस्लिम आमनतुम बी, जैसा कि तुम ईमान लेकर आए हो। कुरान के सबसे पहले मुखातब कौन थे? असहाबे किराम।
इस्लाम के सबसे पहले मुखातबीन असहाब इकराम थे। इस्लाम कुरान हदीस को सबसे बेहतर समझने वाले असहाब इकराम थे और उन्हीं के ईमान को कुरान मजीद ने मेयार करा दिया। कहा फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ, के अगर तुम लोग मिसल सहाबा के ईमान लेकर आओगे जैसा उनका ईमान है तो हिदायत पे आओगे। कुरान ने असहाबे किराम के ईमान को मियार करा दिया और अगर कोई सहाबा में से किसी भी सहाबी के बारे में, खास तौर से हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह तआला, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला, हजरत अम्र बिन आस रजी अल्लाह तआला, हजरत मुगीरा बिन शोबा रजी अल्लाह तआला, हजरत अबू मूसा शरी रजी अल्लाह तआला, किसी भी सहाबी के बारे में एक लफ्ज भी इस्तेमाल करता है उनके खिलाफ तो यकीनन उसका ईमान अपनी जगह के पास सही नहीं, वो दरअसल कुरान को नहीं मानता। कुरान ने जब उनके ईमान को मियार करा दिया तो हम कौन होते हैं उसके पर एतराज करने वाले? क्या अल्लाह के इल्म में नहीं था कि सहाबा नबी के बाद ईमान के पर कायम रहेंगे कि नहीं रहेंगे? सब पता था। कुरान ने जो सर्टिफिकेट दिया, दुनिया का सबसे अजीम तरीन सर्टिफिकेट, रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, अल्लाह उनसे राजी वो अल्लाह से राजी, इससे बड़ा एजाज सम्मान या किसी भी तरीके का रिस्पेक्टेबल सर्टिफिकेट कोई नहीं हो सकता। ये सबसे बड़ा सर्टिफिकेट है जो कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से असहाबे किराम की जमात को नवाजा गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए कहा ला तसुब असहाबी, मेरे किसी सहाबा को बुरा भला मत कहना, मेरे सहाबा के खिलाफ जबान इस्तेमाल मत करना। अब अगर कोई नबी के सहाबा के खिलाफ जबान इस्तेमाल करता है तो दरअसल वो कुरान का भी मुखालिफ है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का भी मुखालिफ है। लोग बहादुरी दिखाते हैं, राफजियों शियों को दुश्मनान इस्लाम को खुश करने के लिए हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह तआला दीगर असहाब इकराम के खिलाफ अपनी जबान को दराज करते हैं, तानो तशनी करते हैं। ये वही मिसाल है कि जो आसमान की तरफ थूकता है, थूक तो कभी आसमान पर नहीं जाएगा, उसके अपने मुंह पर आएगा। तो सहाबा को बुरा कहने वाले, उनके खिलाफ अपनी जबान को इस्तेमाल करने वाले, दरअसल सहाबा को बदनाम कर ही नहीं सकते। ये आसमान के रोशन जगमगाते सितारे हैं, जो भी इनके खिलाफ जबान इस्तेमाल करेगा ये दरअसल उनके अपने चेहरे के पर पलट कर आने वाला है, ये उनकी अपनी बदनामी का जरिया बनेगा, सहाबा की नहीं। इसलिए कि सहाबा की इज्जत कुरान मजीद में की गई, सहाबा की इज्जत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में की गई। कितनी बड़ी फजीलत! आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिस तरह मेरी फजीलत तमाम नबियों के पर है उसी तरह मेरे सहाबा की फजीलत तमाम नबियों रसूलों के सहाबा के पर है। तो उन लोगों का ईमान हमारे नज़दीक मेयार है, जैसा सहाबा ने इख्तियार किया वही हमारे लिए दरअसल मेयार है, उसी के मुताबिक हमको भी चलना होगा। तो कुरान ने क्या कहा, अल्लज़ीन आमनु वलम यलबिसु ईमानहुम बिज़ुल, जो ईमान लेकर आए और अपने इल्म में और अपने ईमान में जुल्म की शिर्क की मिलावट नहीं की, यानी किसी मोड़ के पर शिर्क से समझौता अल्लाह को गवारा नहीं। उसने साफ कह दिया इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिही, अल्लाह कतन इस बात को गवारा नहीं करेगा, माफ नहीं करेगा कि उसके साथ उसकी जात उसकी सिफात में किसी को शरीक ठहराया जाए, यह अल्लाह को गवारा नहीं। उसने साफ कह दिया इस मोड़ के पर चाहे नबी का बाप हो, नबी की माँ हो, नबी का बेटा हो, नबी का रिश्तेदार हो, नबी का चचा हो, कोई भी हो, वो अल्लाह के यहाँ बख्शा जाने वाला नहीं है, ये अल्लाह का वादे फरमान है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम क़यामत के दिन अपने बाप आज़र को नहीं बचा पाएंगे, हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को नहीं बचा पाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में मना कर दिया गया, अपने चचा के बारे में माँ बाप के बारे में मगफरत की दुआ नहीं कर सकते। इससे बढ़कर अब क्या दलील चाहिए? यहां कोई समझौता नहीं, कोई कंप्रोमाइज नहीं, किसी तरीके की रू रियायत नहीं है, बिल्कुल वादे फरमान। तो ईमान को प्योर रखने की कोशिश कीजिए। ईमान इसका असल ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला की जात से है। अल्लाह ने क्या कहा, वलौ अन्न अहलल कुरा आमनु वत्तकौ, अगर बस्ती वाले ईमान लाते और तकवा इख्तियार करते,
دو چیزیں، پہلا ہے ایمان جس کے بارے میں میں نے ہلکی سی تشریح آپ کے سامنے رکھی۔ ایک بات آپ غور کریں گے، ایمان کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ معمولی سی چیز ہے، نہیں، ایمان ہمیں اللہ کی جنت تک لے کر جائے گا۔ مسلم کی روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدے کا ہر بچہ جانتا ہے، لا تدخلون الجنہ حتی تؤمنوا، جب تک تم ایمان نہیں لاؤ گے اللہ کی جنت میں داخل نہیں ہو سکتے، یعنی جنت میں داخلے کا پروانہ ہے ایمان، جسے ہم عقیدہ توحید سے تعبیر کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشرکین مکہ سے لڑائی، آئے دن بحث و مباحثہ، تک تک کرنا اور ان کے سارے ظلم و ستم کو برداشت کرنا کس بنیاد کے پر تھا؟ اسی ایمان اور اسی عقیدے کی بنیاد کے پر۔ مکہ کے اندر نہ نماز فرض ہوئی، نہ دیگر عبادت اور احکامات کو نازل کیا گیا، وہاں سارے معاملات دراصل عقیدے سے منسلک تھے، ایمان سے منسلک تھے، اسی کے پر ساری بحث جاری تھی۔ یہ بنیاد ہے، اگر یہ چیز صحیح نہیں ہے تو آگے کی ساری چیزیں بے معنی ہے، یہ اگر صحیح ہے تو باقی ساری چیزیں انشاءاللہ صحیح ہوگی۔ اگر ایک شخص بالو کے پر یا ریت کے پر ایک عالی شان محل تعمیر کرے، کیا وہ ٹکا رہ سکتا ہے؟ نہیں ٹکے گا، وہ کبھی بھی ڈھہ جائے گا۔ یہی معاملہ ایمان کے بغیر اعمال کا ہے، کہ اگر ہمارا عقیدہ ہمارا ایمان صحیح نہیں ہے، اس کے بعد ہم نیکیوں کے پر نیکیاں، روزے، نماز، زکوٰۃ سب کر رہے ہیں، لیکن ایمان صحیح نہیں ہے، عقیدہ صحیح نہیں ہے، سب بے معنی ہے، سب ڈھہ جائے گا، ہوا منصورہ بنا دیا جائے گا، بکھرے ہوئے ذرات کی طرح کر دیا جائے گا سارے اعمال کو۔ ہاں اگر عقیدہ صحیح ہے، بنیاد جس کو کہا جاتا ہے، آپ نے ایک بہترین بیس رکھی، بنیاد انتہائی مضبوط، اس کے پر اگر آپ جھوپڑی بھی بنا لیتے ہیں، چار پترے کا مکان بھی بنا لیں گے، وہ ٹکا رہے گا۔ کیوں ٹکا رہے گا؟ اس لیے کہ اس کی بنیاد مضبوط ہے۔ یہی معاملہ ایمان کا اور عقیدے کا تمام تر معاملات کے اندر ہے، اگر یہ صحیح نہیں ہے تو باقی کوئی چیز صحیح نہیں ہوگی، یہ صحیح ہے تو اس کے پر جو بھی ہوگا سب مقبول ہوگا، سب قبول کیا جائے گا۔ تو ایمان بہت اہم چیز ہے۔ تو اللہ نے پہلی شرط کیا رکھی، ولو ان اہل القرا آمنوا، اگر بستی والے ایمان لے کر آتے۔ اس کے بعد اللہ نے کہا واتقوا، اور وہ تقوی اختیار کرتے۔ قرآن جہاں کوئی اہم حکم بیان کرتا ہے وہاں تقوی، اللہ کا تقوی یہ بنیادی چیز ہے، اللہ کا ڈر۔ اصحاب اکرام کو اتنی ساری اچھائیوں نیکیوں کی طرف آمادہ کرنے والی چیز کیا تھی؟ اللہ کا تقوی، اللہ کا خوف تھا۔ وہ رات کی تنہائیوں میں نیکیاں کر گزرتے تھے، کسی کو معلوم نہیں پڑتا تھا، یہ تقوی کی بنیاد پر۔ یہ بہت بڑا فرق ہے۔ آج ہمارے یہاں صرف رونمائی، شہرت نمائی، لوگوں کے درمیان ناموری، ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا، یہ جذبہ کیوں پروان چڑھ رہا ہے؟ یہ تقوی کے فقدان کی وجہ سے، اخلاص اور للہیت کے نہ ہونے کا نتیجہ ہے۔ قرآن مجید نے ایک واقعے کی جانب اشارہ کیا، حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، میں بخاری کے اندر ہے قرآن مجید کی آیت جس کے تناظر میں نازل بھی، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، کہ وہ اپنی ذات کے پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں حالانکہ خود زیادہ ضرورت مند ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں۔ اسلام کے اندر یہی ایثار ہے، یہ ہماری آپسی رشتہ داریوں کو، تعلقات کو مضبوط کرتا ہے، ایثار اور ہمدردی، اپنی ذات کے پر دوسروں کو ترجیح دینا، مفاد پرستی نہیں، اپنے فائدے کی سوچنا، اپنے لیے سوچنا اور اپنے مفاد کے حق میں جو باتیں ہو سکتی ہیں اس کو اپنانے کی کوشش کرنا، یہ دنیا داری ہے، ایمانداری اور اسلامی رواداری نہیں ہے۔ اسلام میں ایثار ہے، اسی کو تقوی سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ جو جتنا بڑا متقی ہوگا اس کے اندر اتنا زیادہ قربانی کا جذبہ ہوگا، اپنی ذات کے پر دوسروں کو ترجیح دینے کا، یہ محبت کے ماحول کو پروان چڑھاتا ہے۔ ہمارے درمیان رسا کشی،
यानी अपने फ़ायदे के लिए कोशिशें करना, दूसरों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करना, ये जज्बा हमारी उखुव्वत और हमारी मोहब्बत की जड़ों को काट रहा है। असहाब इकराम में इतनी उखुव्वत मोहब्बत क्यों थी? इसलिए कि वो दूसरों को तरजीह देना जानते थे। हजरत साद बिन नबी रजी अल्लाह तआला जब मुहाजरीन अपना सब कुछ निछावर करके मदीना तशरीफ लाए थे तो अंसार ने बेमिसाल खिदमात को अंजाम दिया। यही मुस्लिम मुआशरे की सबसे आला तरीन मिसाल है, ये हमारी सबसे आली शान रिवायत है। उनका भाईचारा कराया गया हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला से। ईसार हमदर्दी और दूसरों को तरजीह देना, कुर्बानी का जज्बा देखिए इस वाक़े के अंदर आपको नजर आएगा। उन्होंने कहा कि अल्लाह ने जितनी प्रॉपर्टी मुझको दी है मैं उसका दो हिस्सा करता हूं, आधा आप ले लीजिए आधा मैं रखता हूं। चलो ठीक है, माल को तकसीम कर दिया। बीवी तकसीम करने पर राजी हो गए, कहा कि मेरी दो बीवियां हैं और ये नहीं कि जो बीवी मुझे पसंद नहीं या वो ज्यादा खूबसूरत नहीं है उसे तलाक दूंगा। कहा कि आप देख लीजिए, जो बीवी आपको पसंद हो मैं उसे तलाक दूंगा, और तलाक देने के बाद इद्दत गुजर जाएगी, आप निकाह कर लेना। ये ईसार और हमदर्दी है। हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला ने ऐसा नहीं कि इसका नाजायज फायदा उठाए, उन्होंने कहा कि अल्लाह तुम्हारे माल तुम्हारी औलाद में बरकत दे, ये सब अपने पास रखो, मुझे सिर्फ बाजार का रास्ता बता दो। थोड़ी सी पनीर थी, ले जाकर उन्होंने मार्केट के अंदर बेचा। अल्लाह ने धीरे धीरे उन्हें खूब बरकत अता की। नतीजा ये हुआ कि वो हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला के बाद मालदार तरीन सहाबा की लिस्ट में आ गए। ये इशार और हमदर्दी है। हम दूसरों को तरजीह देना सीखिए, उसके बाद देखिए कि हमारे मुआशरे के अंदर कैसे मोहब्बत पैदा होगी। यही भाई भाई के ताल्लुक से, बहनें बहनों के ताल्लुक से, रिश्तेदार रिश्तेदार के ताल्लुक से और पड़ोसी पड़ोसी के ताल्लुक से सोचने लग जाए तो सोचिए कि हमारा माहौल और मुआशरा कितना शानदार होगा, मिसाली मुआशरा बन जाएगा। लेकिन हम इसके खिलाफ रस्सा कशी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अपने मफाद के लिए कोशिश करते हैं, अपने फ़ायदे के लिए कोशिश करते हैं, तो नतीजा फिर हमारे सामने इससे दुश्मनियाँ, मुनाफरत और एक दूसरे के खिलाफ नफरत का जज्बा पैदा होता है। और इस्लाम इन चीज़ों को मिटाता है। वो कहता है ला तहासदु, एक दूसरे से हसद मत करो, एक दूसरे के लिए कुर्बानी देने का जज्बा रखो। हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह तआला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमान आए हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौ बीवियों के घर में सिवाय पानी के कुछ नहीं था। ये हालत थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मेहमान के ताल्लुक से बोलने लगे। हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह तआला ने खड़े हुए कहा कि अल्लाह के रसूल, ये मेहमान आप मेरे हवाले कर दीजिए, मैं इसकी खिदमत करूंगा। लेकर गए। घर जाने के बाद पता चला कि घर में सिर्फ इतना खाना है कि एक आदमी उसे खा सकता है। उन्होंने कहा कि अपने बच्चों को बहला फुसला को सुला दो, मेहमान जब खाना शुरू करे तो चराग तेल डालने के बहाने उठा लेना, मैं मेहमान के सामने अपने हाथों को रोके रखूंगा और वो रात की तारीकी में मेरे साथ खाना खा लेगा, मैं अपना हाथ रोक लूंगा। चुनांचे मेहमान ने पेट भर खाना खाया, एक आदमी के बराबर था। यहां सिर्फ अपनी जात नहीं थी, हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह तआला ने अपनी बीवी की भूख को कुर्बान किया। ठीक है, मां बाप अपनी जात तक बेहतर है, अपने बच्चों की भूख को भी बर्दाश्त किया, उनको भी कुर्बानी देने के लिए कहा, बच्चे को भी सुला दिया गया। ये कुर्बानी का जज्बा है और यही हमारी मजबूत रिश्तेदारी, मजबूत ताल्लुकात की बुनियाद है। अब इस वाक़े को कुरान मजीद ने बयान किया। ऐसा नहीं कि इतना बड़ा कारनामा अंजाम देने के बाद हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह तआला ने लोगों के दरमियान बयान करते पीते देखो मैंने क्या किया, या अपने कुछ आदमियों के जरिए बयान करवाते कि देखो कितना बड़ा काम कर दिया है। लोग जब देखते हैं कि हम खुद कोई काम नहीं बयान कर सकते हैं तो अपने पीछे चमचों की एक टीम रखते हैं, वो ऐसा काम करते हैं कि जो हजरत ने किया नहीं है, सेठ साहब ने किया नहीं है, वो भी बयान करने लगते हैं। यहूदियत है,
सबसे पहली चीज यह कि जज्बा दिल में पनपना ही नहीं चाहिए कि हमारे कामों की शोहरत हो, लोगों के दरमियान उसके बारे में चर्चा की जाए, रिपोर्टिंग की जाए, फोटो छापे जाए। नहीं, ये इस्लाम नहीं मानता। इखलास और इल्लाहियत के जज्बे के बिल्कुल खिलाफ चीज। और उसके बाद जो चीज आप नहीं कर रहे हैं उसके बारे में अगर तारीफ करवाना चाहते हैं तो ये तो यहूदियों की सिफत है जो सूरह आल इमरान के अखीर में कुरान मजीद ने बयान की। वयुहिब्बून अन युहमदू बिमा लम यफअलू, वो चाहते हैं जो काम हमने नहीं किया उसके बारे में भी हमारी तारीफ की जाए। ये यहूदियों की सिफत है। और अगर ये मुसलमानों के अंदर आ रही है तो इसे मुसलमानों के दरमियान आने की वजह से इस्लामी सिफत नहीं कहेंगे, वो यहूदियत है, यहूदियत ही रहेगी। मुसलमान मुखलिस होता है, वो अपनी नेकियों को अल्लाह की रजा के लिए करता है, उसका बदला अल्लाह से चाहता है। वो लोगों के दरमियान अपनी नेकियों का क्रेडिट नहीं लेना चाहता। वो अपनी ना करने वाली नेकियों के बारे में लोगों के दरमियान शोहरत या उसके बारे में रिपोर्टिंग, फोटो छापना, ये सब नहीं चाहता। वो सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए सारे काम करता है। यही मुसलमानियत है। सहाबा अपनी नेकियों को छुपाते थे और अपनी गलतियों का इजहार करते थे ताकि उसकी सज़ा दुनिया में मिल जाए, आखरत में अल्लाह के सामने इस तरह दागदार दिल लेकर ना जाए। ये बहुत बड़ा फ़र्क था। तो कुरान मजीद ने ईमान और तकवा इन दोनों चीज़ों के बारे में कहा, वलौ अन्ना अहलल कुरा आमनु वत्तकौ, अगर बस्ती वाले ईमान और तकवा ले आते। ईमान का असल ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला की दात से है और तकवा का असल ताल्लुक दरअसल बंदों से है, अल्लाह के साथ साथ बंदों से है। आप हैरान होंगे, बुखारी अबू दाऊद वगैरह की बहुत सारी रिवायात हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुक्रिम दईफा, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फला युदी जारा, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयस्मुत फलयकुल खैरन अव लियस्मुत। जो अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान रखे उसे चाहिए कि अपने मेहमान की तकरीम करे। जो अल्लाह और आखरत के दिन के पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि अपने पड़ोसी को तकलीफ ना दे। जो अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान रखता है चाहिए कि भली बात कहे वरना खामोश रहे। सारी बातें समाजिया से मुसलिक है, मेहमान की इज्जत करना, तकरीम करना, पड़ोसी को तकलीफ ना पहुंचाना, जबान से अच्छी बात कहना वरना खामोश रहना, ये सब समाज और बंदों से मुतालिक है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, जो अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान रखता है, यानी जिसका ईमान सही होगा, जो अल्लाह के पर यकीन रखेगा कि अल्लाह देख रहा है, अगर मैंने कुछ गलत किया अल्लाह उसकी सजा देगा, दुनिया में मुकाफात अमल हो सकता है, आखरत में उसकी सजा हो सकती है, और ये बंदों का मामला है, अल्लाह का नहीं। अल्लाह तबारक व तआला उसके हक में अगर कोई कोताही हुई है, अल्लाह का जो हक है उसकी इबादत उसकी बंदगी में कोई कोताही हुई है तो वो गफूर रहीम है। बंदा अगर उससे तौबा करे, इस्तिगफार करे, यकीनन उम्मीद है कि बख्श दिया जाएगा। लेकिन बंदों के मामलात बंदों के हवाले कर दिए जाएंगे, वहाँ ना बाप बेटे का, ना बेटा बाप का, ना बीवी शौहर की, ना शौहर बीवी का, कोई किसी का नहीं होगा। एक नेकी के बारे में इंसान तरस जाएगा लेकिन वो नेकी उसको नहीं दी जाएगी। शौहर अपनी बीवी के पास आएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखरत के मंजरनामे को पेश किया, कहेगा कि मैंने दुनिया में तुम्हारी देखभाल, तुम्हारी ज़रूरियात, सारी चीज़ों के अंदर कोई कमी नहीं की। बीवी कहेगी कि हाँ, तुमने शिकायत का मौका नहीं दिया। शौहर कहेगा मुझे एक नेकी की ज़रूरत है, दे दो। बीवी कहेगी नहीं, तुम्हारी सारी अच्छाइयाँ कबूल है लेकिन आज मैं तुम्हें एक नेकी भी नहीं दे सकती। ये मैदान महशर होगा। सोचिए कि अगर वहाँ लाइन लगी हुई लोगों की, हमने किसी के पर झूठा इल्ज़ाम लगाया, झूठ बोला, धोखा दिया, इल्ज़ाम तराशी की, गीबतें की, चुगलियाँ की, लोगों के माल नाजायज तरीके से खाए, ये सारे मजलूमीन आ रहे हैं तो क्या करेंगे हम? इतनी मेहनत से कमाई भी नेकियाँ ज़ाया हो जाएगी। तो ईमान अल्लाह और आखरत के दिन के पर रखने का मतलब यही है कि बंदों के साथ किसी किस्म की कोई ज़्यादती नहीं होना चाहिए। इस मामले में किसी को नहीं बख्शा जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक अमल हमारी रूह को तड़पा देता है, रोंगटे खड़े कर देता है।
आप अपनी वफात से कुछ रोज़ कबल नमाज ज़ुहर अदा करने के बाद मिंबर पर तशरीफ़ लाए और कहते हैं कि अगर मैंने किसी का कुछ लिया है या किसी के पर कोई जुल्म किया है, मौजूद हूँ, वो अपना बदला ले ले। एक सहाबी खड़े हुए, कहा कि अल्लाह के रसूल, मेरे 3 दिरहम आपकी तरफ बाकी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन अपने चचाजाद भाई हज़रत फजल बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कहा कि उसका कर्ज अदा कर दे। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों किया? ये हुकूकुल इबाद है, ये तौबा से माफ़ नहीं होगा जब तक कि हमने जिसके साथ ज्यादती की है उसके साथ जाकर माफ़ी तलाफी ना कर ले, जो उसका हक निकलता उसको ना दे दें। ये मत समझिए कि तौबा से, इस्तिगफार से, हज और उमरा से माफ़ होगा, नहीं होगा। ये मामला बहुत सख्त है। लोग समझते हैं कि आसान है, बहुत मुश्किल तरीन मरहला है हुकूकुल इबाद का। जब नबी इस मामले के अंदर नहीं बख्शा जाएगा तो आम उम्मतियों की क्या बेसात रह जाती है। तो इस मामले में बहुत चौकन्ना रहना है। कुरान मजीद ने ईमान और तकवा इन्हीं दोनों चीज़ों को मेयार करा दिया, यानी जो अल्लाह के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत रखता है और बंदों से उसके ताल्लुकात बेहतर हैं, तो इन्हीं लोगों के बारे में अल्लाह कह रहा है वलौ अन्न अहलल कुरा आमनु वत्तकौ, अगर बस्ती वाले ईमान और तकवा ले आते तो नतीजा क्या निकलता? लफतहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाई वल अर्ज, हम उनके लिए आसमान और ज़मीन से बरकतों के ख़जानों के दरवाज़ों को खोल देते। कौन सा बंदा ऐसा है जो ये ना चाहे कि उसके रिस्क के अंदर, उसकी मईशत, उसके कारोबार, उसके बिजनेस के अंदर बरकत हो? हर कोई चाहता है। अगर हम चाहते हैं तो अपने ईमान और तकवा के मेयार को बेहतर बनाने की कोशिश कीजिए। वो रज़्ज़ाक, वो गफूर रहीम और अरहमुर रहीमीन साफ कह रहा है कि मैं बरकतों के ख़जानों को तुम्हारे लिए खोल दूंगा। लेकिन अगर तकजीब की जाएगी, नाशुक्री की जाएगी, तो फिर अल्लाह की तरफ से वार्निंग साफ दे दी गई है। वलाकिन कद्दबू, लेकिन इन बस्ती वालों ने, चाहे वह कौम नूह हो, कौम आद हो, कौम समूद वगैरह हो, इन लोगों ने तकजीब की। ना वो ईमान लेकर आए, और ईमान नहीं लाए तो सारे मामलात भी सही नहीं होंगे। तो नतीजा क्या हुआ? वलाकिन कद्दबू, इन लोगों ने झुटलाया, तो नतीजे में फाखद ना हूं, हमने उन्हें अपने अजाब की गिरफ्त में ले लिया। कौम नूह के पर अलग अजाब आया, कौम आद के पर अलग आया, कौम समूद के पर अलग आया, कौम सालेह के पर अलग आया, हर कौम के पर अलग अलग अजाब आया। फाखद ना हूं बीमा कान यकसीबोल, तो हमने उनके गुनाहों की पादाश में उनकी गिरफ्त की, उनके पर अजाब नाजिल किया। तो दुनियावी मुसीबतें, परेशानियाँ, तकालीफ, ये दरअसल हमारे गुनाहों की पादाश में नाजिल होती है। तो अगर हम अपने ईमान और तकवा को सही कर लेंगे तो यकीनी बात है कि हम गुनाहों से बचेंगे। तकवा हमें गुनाहों से बचाता है। तकवा का मतलब ही होता है कि बचना, यानि गुनाहों से बचना, अल्लाह की गिरफ्त से अपने आप को बचाना, अल्लाह की नाराज़गी से अपने आप को बचाना, जहन्नम में से ले जाने वाले आमाल से अपने आप को बचाना, ये तकवा है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, परवरदिगार हमें ईमान और तकवा उसी तरह इनायत फरमा और उसी तरीके से ईमान और तकवा के रास्ते के पर चलने की तौफीक दे जिस तरह इस राह के पर अंबियाए किराम, रसूल एजाम और असहाब किराम, असलाफ किराम इस राह के पर चले हैं। परदिगार हमें उनकी तरह ईमान अता फरमा, उनकी तरह तकवा शियारी की ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे। परदिगार तेरे हुकूक और तेरे जो भी तेरे ताल्लुक और तेरे तई हमारी जिम्मेदारियाँ हैं बंदगी की, उन्हें सही तौर के पर अदा करने की तौफीक दे। उसमें कोताहियाँ हैं तो गफूर रहीम, तू बड़ा बख्शने वाला है, तू अपनी मगफरत की चादर इन गुनाहों के पर, ख़ताओं और गफलतों के पर तान दे और आइंदा हमें इन गलतियों और गुनाहों से और गफलतों से बचने की तौफीक दें। बंदों के ताल्लुक से भी हमारे मामलात को बेहतर बना। जो भी नाचाकी, खराबी या किसी भी किस्म की जुल्म और ज्यादती है, परदिगार उन सारी चीज़ों की तलाफ़ी और मुआफ़ी दुनिया में कर लेने की तौफीक दें। आखरत में हमें किसी भी किस्म की बाज़ पुरसे से और आपसी लेन देन से महफूज रख। जब तक हमें दुनिया में रख, इस्लाम के पर रख और हमारा खात्मा ईमान के पर फरमा। आमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अज़ीम वनफ़ानी वईयाकुम बिल आयाति वज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीम मलिकुम बरौफुर रहीम।